बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले। अ, मोहतरम नाजरीन, उम्मीद है आपको पहली जो वीडियो मैंने दो अपलोड की थी, एक ब्रेस्ट फीडिंग पे थी और दूसरी नज़ले ज़ुकाम के मुतल्लिक़ थी। आज उसी सिलसिले की हम तीसरी वीडियो रिकॉर्ड करा रहे हैं। तो इसमें हम आज खांसी के बारे में बात करेंगे कि खांसी क्या चीज़ होती है, इसकी कॉमन वजूहात क्या हैं और उनमें कौन सी खांसी है जिसका आप इलाज घर पे कर सकते हैं और कौन सी खांसी की वजूहात है जिनको आपको अस्पताल में चेक कराना चाहिए या डॉक्टर को चेक कराना चाहिए। एक बात करने से पहले हम देखते हैं कि खांसी होती क्या है। खांसी बुनियादी तौर पे एक दफ़ाई इंसान का अल्लाह ताला ने एक दफ़ाई निज़ाम रखा है। उसमें जब भी आपके फेफड़ों में अंदर कोई इन्फेक्शन जाती है या कोई बैरूनी चीज़ जिसको हम फॉरेन बॉडी कहते हैं, तो बॉडी उसको निकालने की कोशिश करती है, उन सेक्रेशन को, उन जरासीम को या फॉरेन बॉडी को। तो वो जो फेफड़े उनको ज़ोर से हवा भरते हैं और वो बाहर निकालते हैं, इस चीज़ से जो आवाज़ पैदा होती है उसको खांसी कहते हैं। अब खांसी की वजूहात क्या हैं? खांसी की वजूहात कुछ बहुत बुनियादी वजूहात होती हैं और कॉमन होती हैं। उनमें सबसे जो खांसी की कॉमन वजह है वो है नज़ला ज़ुकाम। नज़ले ज़ुकाम जिसको हम कॉमन कोल्ड भी कहते हैं। पिछली जो वीडियो थी वो आप उसको देखें, उसमें हमने नज़ले ज़ुकाम के बारे में डिस्कस किया था। नज़ले ज़ुकाम में भी जो कॉमन कोल्ड है उसमें भी खांसी अमूमन आपकी हफ्ते तक ज़्यादा रहती है। यूजुअली 2 हफ्ते तक या 3 हफ्ते तक भी रह सकती है, लेकिन अमूमन खांसी जो है आपकी हफ्ते के बाद कम होना शुरू हो जाती है। तो ये खांसी जो है इसका इलाज आपके घर पे मुमकिन है। नज़ले ज़ुकाम की जो खांसी है कॉमन कोल्ड की है, इसको आगे जाके जब हम ट्रीटमेंट डिस्कस करेंगे तो आपको इसके बारे में आगाह करेंगे। इसके बाद खांसी की दूसरी जो वजह है बच्चों में, वो आपको छोटे बच्चों में जो सांस की बारीक नालियां हैं, इनको हम कहते हैं ब्रोंकियोलाइटिस। यानी कि सांस की जो बारीक नालियां ब्रोंकियोल हैं, उनकी जो सोजश होती है, उनकी जो इन्फेक्शन होती है, उसको हम कहते हैं ब्रोंकियोलाइटिस। ये ब्रोंकियोलाइटिस बुनियादी तौर पे एक वायरल इन्फेक्शन होती है और ये शुरू होती है आपको जैसे नज़ला ज़ुकाम है उससे शुरू होती है। उसके बाद 2-3 दिन के बाद बच्चे का सांस मुश्किल शुरू हो जाता है और उसमें जैसे दमे वाले मरीज होते हैं, उसमें सीटी की आवाज़ आती है जिसको हम अपनी डॉक्टरी लैंग्वेज में व्हीज़ भी कहते हैं। तो उसमें अगर बच्चे के सांस की रफ्तार तेज़ है या बच्चे का सांस मुश्किल है, तो उसमें आपको फ़ौरन आपको डॉक्टर को दिखाना पड़ता है और उसमें बच्चे को दाखिल करके ऑक्सीजन वगैरह की ज़रूरत पड़ सकती है। लेकिन अगर बच्चे की सांस की रफ्तार ज़्यादा तेज़ नहीं है और सिर्फ सांस में सीटी की आवाज़ आ रही है, तो सांस मुश्किल नहीं है, तो आप उसका घर पे भी इलाज कर सकते हैं। इसके अलावा जो तीसरी वजह, वो बच्चों में जो छोटे बच्चे हैं उनमें डबे की खांसी होती है। डबा जो होता है ये भी एक वायरल इन्फेक्शन है और बच्चे में पहले नज़ला ज़ुकाम आता है, उसके बाद जब जो साउंड बॉक्स या लेरिक्स है या सांस की बड़ी नाली है, इनकी जब वायरल इन्फेक्शन होती है तो इसको हम बोलते हैं एक्यूट लेरिंगोट्रेकियो ब्रोंकाइटिस या इसको डबा भी आम सादा लफ्ज़ों में बोलते हैं। तो ये जो डबे की भी खांसी होती है यूजुअली आमतौर पे रात को होती है और 2-3 दिन इसका ज़ोर रहता है, उसके बाद वो बेहतर होना शुरू हो जाती है। तो ये अगर इसमें जो डबे की आवाज़ है, वो अगर बच्चा जब चुप है, रेस्टिंग यानी चुप है और रेस्ट कर रहा है, अगर फिर भी आपको डबे की आवाज़ आ रही है या बच्चे की पसली चल रही है, तो फिर उसका मतलब है कि डबे की जो उसकी बीमारी की शिद्दत है वो ज़्यादा है, फिर आपको अस्पताल में बच्चे को दिखाना पड़ता है और वहाँ अस्पताल में दाखिल करना पड़ता है। लेकिन अगर बच्चा जो है वो सिर्फ़ खाँसी करता है या रोता है, तो फिर डबे की आवाज़ आती है, तो ये इतनी ज़्यादा सीरियस नहीं है। इसका इलाज आप घर पे कर सकते हैं। ये यूजुअली 2-3 दिन में बेहतर हो जाती है। इसके अलावा जो खाँसी की वजूहात हैं, खाँसी निमोनिया की वजह से भी हो जाती है।
निमोनिया में जो बच्चा होता है उसमें यूजुअली जो निमोनिया में सांस की जो रफ्तार है वो तेज़ हो जाती है, उसमें आपकी पसलियाँ चलती हैं और उसमें बुखार भी तेज़ होता है। तो वो अगर सांस की रफ्तार तेज़ है या मुश्किल है, फिर आपको मरीज़ को अमूमन अस्पताल में चेक कराना पड़ता है और फिर डॉक्टर से आपको मशवरा लेना पड़ता है। इसके अलावा जो खांसी है, जो बच्चे में अगर नज़ला ज़ुकाम हुआ है और उसके बाद खांसी में सीटी की आवाज़ शुरू हो गई है, जैसे बड़ों में दमे की आवाज़ होती है और बच्चे को खांसी बार-बार होती है। आपकी फैमिली में किसी को नाक की एलर्जी है, किसी को सांस की एलर्जी है, तो इसमें अमूमन जो खांसी होती है, ये बच्चे को बार-बार उसके रिकरेंट अटैक यानी बार-बार अटैक होते हैं, ये अमूमन इसको दमे की खांसी कहते हैं। तो इसमें आपको डॉक्टर को दिखाना पड़ता है और डॉक्टर से आपको मशवरा लेना पड़ता है। इसके अलावा एक जो बहुत ज़्यादा कॉमन तो नहीं है, लेकिन छोटे बच्चों में वो हो सकती है, उसको हम कहते हैं फॉरेन बॉडी, यानी सांस वाली नाली में कोई आपकी कोई चीज़ चली गई है, मसलन कोई खुराक का टुकड़ा चला गया है, कोई मूंगफली का दाना चला गया है, कोई आपको बटन चला गया है, कोई तस्बीह का बटन चला गया है, इसी तरह आपका कोई चने के दाने हैं। इस तरह की जो खांसी है और बच्चा बिल्कुल ठीक था, फ़ौरन उसने बच्चे ने चोक कर लिया और उसका साँस बंद हो गया है और उसके बाद उसको खांसी शुरू हुई है और क्लियर आपको हिस्ट्री है फॉरेन बॉडी की, तो ये इसमें भी आपको फ़ौरन डॉक्टर को चेक कराना चाहिए। इसके अलावा एक और जो खांसी की वजह हो सकती है वो काली खांसी है। ये अमूमन 2 से 6 हफ्ते तक रह सकती है। ये छोटे बच्चों में जो होते हैं, जो 6 महीने से कम उम्र के बच्चे हैं, उनमें अमूमन ये बच्चा साँस रोक भी सकता है। तो बड़े बच्चों में ये खाँसी जो है वो आमतौर पे साँस की रफ्तार वगैरह तो ठीक रहती है। तो लेकिन खाँसी 2 से 6 हफ्ते चलती है। इसमें इसकी मखसूस होती है जिसकी वजह से इसको वूपिंग कफ या पर्टसिस कहते हैं। उसकी वजह ये होती है कि बच्चे को एक साँस में मुसलसल खाँसी 8 से 10 उसको खाँसी के बाउट आते हैं और ये खाँसी के दौरे होते हैं। बीच में खाँसी के बगैर बच्चा बिल्कुल ठीक होता है, उसकी साँस की रफ्तार यूजुअली ठीक होती है, लेकिन उसको खाँसी के दौरे पड़ते हैं और दौरों में खाँसी के दौरान अमूमन 1-2 मिनट ऐसे लगता है जैसे बच्चे ने साँस विथहोल्ड कर लिया और इसमें जो खाँसी होती है यूजुअली उसके बाद बच्चे को उल्टी आती है। तो ये खाँसी भी जो है आपको बच्चों वाले डॉक्टर को इसको चेक कराना पड़ता है घर में। अमूमन इसका अगर बच्चा साँस रोक रहा है, बार-बार उसको एपनिया हो रहा है, तो उसको अमूमन ख़ास तौर पे छोटे बच्चों में आपको दाखिल करना पड़ता है। ये जो खाँसी के जो मेन वजूहात है वो मैंने डिस्कस की है। रेयरली अगर आपके ख़ानदान में किसी को टीबी की बीमारी है और खाँसी 2-3 हफ्ते से लंबी हो गई है और बच्चे का वज़न भी कम हो रहा है, बड़े बच्चों में आमतौर पे रात को आपको पसीने आते हैं या खाँसी में खून आ रहा है, तो आप टीबी के बारे में भी आपको सोचना चाहिए अगर खाँसी की मुद्दत जो है 2 हफ्ते से बढ़ गई है। अब हम ये मैंने खाँसी के जो मेन वजूहात थी आपसे डिस्कस की हैं। अब हम ये कोशिश करेंगे कि घर पे आपने कौन-सी खाँसी है जिसका इलाज घर पे करना है और कौन-सी खाँसी की कंडीशन जिनमें आपने फ़ौरन दिखाना है डॉक्टर को। में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनमें आपको फ़ौरन डॉक्टर से मशवरा करना पड़ता है या उसको इमरजेंसी अस्पताल लेके जाना पड़ता है। वो जिसमें फ़ौरन आपको 112 वालों को कॉल करना पड़ता है, उसमें ये है कि अगर बच्चे के साँस इतना मुश्किल हो गया है कि बच्चे को बात करने में दिक्कत हो रही है या बच्चे को आपके बोलने में दिक्कत हो रही है, तो ये उसका मतलब है बहुत ज़्यादा शदीद उसकी साँस की मसला है या बच्चे के होंठ नीले शुरू हो गए हैं या ज़ुबान नीली हो गई है और उसको खाँसी के दौरे के बगैर भी उसका साँस रंग नीला हो रहा है, तो ये इसका मतलब ये है कि ये बहुत इमरजेंसी कंडीशन है, इसमें आपको फ़ौरन 112 वालों को कॉल करके वो बच्चे को इमरजेंसी लेके जाना चाहिए। इसी तरह अगर किसी बच्चे ने कोई फॉरेन बॉडी ले ली है, मसलन साँस वाली नाली में बच्चा बिल्कुल ठीक था,
ये वुमन फॉरेन बॉडी जो होती है ये यूजली 3 साल से 4 साल से कम उम्र में छोटे बच्चों में ज़्यादा होती है। बच्चा किसी खिलौने के साथ खेल रहा था, या बच्चा मूंगफली का दाना या कोई बटन या बादाम का दाना या अखरोट का दाना इस तरह की कोई चीज़ खा रहा था और फ़ौरन उसका होता है और उसने खांसी शुरू कर दी, उसका सांस बंद होने का की सूरत पैदा हो गई, तो इसमें फ़ौरन आपको इमरजेंसी अस्पताल 112 वालों को कॉल करके जाना चाहिए। इसके अलावा कुछ ऐसी खांसी की वजूहत है जिनमें आपको फ़ौरन डॉक्टर को इमरजेंसी में या आउटडोर में फ़ौरन दिखाना चाहिए। उनमें ये है कि अगर बच्चे का साँस की रफ़्तार तेज़ है, अब साँस की जो रफ़्तार तेज़ है वो यूजुअली जब बच्चा चुप होता है तो हम कहते हैं उसकी छाती नंगी करके आप 1 मिनट में उसकी साँस की रफ़्तार काउंट करें। अगर 2 महीने से छोटी उम्र का बच्चा है तो उसमें अगर साँस की रफ़्तार 60 मिनट से 60 पर मिनट यानी 1 मिनट में 60 से 60 से ऊपर है तो वो ज़्यादा है। इसी तरह अगर 2 महीने अगर बच्चे की उम्र 2 महीने से लेके 12 महीने तक है, तो उसकी साँस की रफ़्तार अगर 50 से ऊपर है तो हम वो ज़्यादा गिनते हैं। इसी तरह अगर बच्चे की उम्र 1 साल से 5 साल के दरमियान है और इसकी साँस की रफ़्तार 50 से ऊपर 40 से ऊपर है तो उसको हम ज़्यादा गिनते हैं। यानी 2 महीने से कम उम्र 60 से ऊपर, 2 महीने से 12 महीने तक 50 से ऊपर और 1 से 5 साल 40 से ऊपर ये साँस की अगर इससे ज़्यादा 1 मिनट में साँस की रफ़्तार तो उसको हम ज़्यादा गिनते हैं। इस सूरत में भी इसका मतलब है बच्चे को निमोनिया है या उसको मतलब है अगर दमा है तो उसमें भी ज़्यादा उसकी शदीद तकलीफ़ है। तो इसमें आपको या बच्चे की पसली चल रही है, आप उसका बच्चे को छाती देखते हैं, तो चेस्ट में नीचे गड़े पड़ते हैं, तो इसका मतलब है कि उसको उसकी साँस में शदीद दुश्वारी है, तो ये बच्चा भी फ़ौरन आपको फ़ौरन अस्पताल में चेक कराना चाहिए। इसके अलावा अगर बच्चे खाँसी के साथ कोई इसको साथ डेंजर और साइन है, मसलन बच्चे ने दूध पीना छोड़ दिया है या बच्चा जो है वो उसमें कोई खुदा न खास्ता दौरे पड़ रहे हैं या उसको कोई मतलब है जैसे मैंने बताया था कि अगर उसको दवा है और वो रेस्टिंग है यानी बच्चा चुप है फिर भी उसको डब्बे की आवाज आ रही है तो फिर उसका मतलब ये है कि आप उसको बीमारी की शिद्दत ज्यादा है उसको आप फौरन दिखाना चाहिए या आपकी फॉरेन बॉडी में की हिस्ट्री है तो उसमें भी आपको फौरन उसी दिन ही डॉक्टर को चेक कराना चाहिए। अब कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिनमें आप 2-3 दिन के अंदर भी दिखा सकते हैं। अगर बच्चे की खाँसी पुरानी खाँसी है, उसको 2 हफ्ते से ज़्यादा टाइम हो गया है, तो और उस बच्चे का वज़न भी कम हो रहा है, उसके ख़ानदान में किसी को टीबी की हिस्ट्री है, तो उसमें भी आपको टीबी का पॉसिबिलिटी हो सकती है और आपको दिखाना चाहिए। या आपके बच्चे को दमे की शिकायत है और उसका दमा कंट्रोल नहीं हो रहा और उसकी खाँसी दमे की वजह से है, तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए और उसको डॉक्टर को दिखाना चाहिए। इसके अलावा बाकी जो खाँसी की वजूहात हैं, उनमें आप उसका इलाज घर पे आप कर सकते हैं, वो हम उनको डिस्कस करेंगे। जो 1 साल से कम उम्र के बच्चे हैं, उनमें अगर आप घर पे नज़ले ज़ुकाम का इलाज कर रहे हैं या डब्बे का इलाज कर रहे हैं, तो इसमें आप खाँसी के लिए नज़ला ज़ुकाम है तो हम कहेंगे कि उसका एक तो नाक साफ रखें, नाक के अंदर अंदर कतरे डालें। अगर नाक बंद है, बल्ब शक्कर से उसका नाक साफ करें। अगर उसका साँस की रफ़्तार तेज़ नहीं है या बच्चे को साँस में दिक्कत नहीं है, बच्चा दूध पी रहा है, तो उस बच्चे को आप घर पे उसका खाँसी का इलाज करेंगे और उसमें अगर बच्चे की उम्र 1 साल से कम है, तो उसमें आप यूजुअली कोई खाँसी के सिरप घर पे खुद नहीं देंगे। बच्चे को आप गर्म पानी दे सकते हैं 1 से 3 चम्मच हर 4 से 6 घंटे बाद या उसको आप सूप को बना के दे सकते हैं। वो 1 से 3 चम्मच हर 6 घंटे बाद दें या एप्पल जूस यानी सेब का जो जूस है, वो भी आप उसको गर्म करके वो 1 से 3 चम्मच हर 6 घंटे बाद दे सकते हैं। 1 साल से बड़ी उम्र के बच्चा है, तो उसमें आप शहद भी दे सकते हैं। 1 साल से कम उम्र के बच्चों में यूजुअली हम शहद रिकमेंड नहीं करते। 1 साल से बड़ी उम्र के बच्चों में आप शहद दे सकते हैं। शहद जो है वो 1 से 3 चम्मच तक शहद आप 4 से 6 घंटे बाद उसको दे सकते हैं। ऐसे भी कर सकते हैं
कि अगर आप आधा कप पानी लें, उसमें 1 से 3 चम्मच शहद डालें और वो ये गर्म पानी में बच्चे को आपसे 4 से 6 घंटे बाद पिलाते रहें। जो 6 साल से बड़ी उम्र के बच्चे हैं, उनमें आप खांसी के सिरप जो है ना वो आप ओवर द काउंटर जो मिलते हैं वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन जो 6 साल से कम उम्र के बच्चे हैं, ख़ास तौर पे 2 साल से कम उम्र के बच्चों में कई दफ़ा जो आप खांसी के सिरप लेते हैं बाज़ार से, उससे कुछ बच्चों की मतलब मौत भी हुई है। इसलिए 2 साल से कम उम्र के बच्चों में जो आम स्टोर पे खांसी के सिरप मिलते हैं, वो बिल्कुल ना दें। 6 साल से कम उम्र के बच्चे में भी अगर आप देते हैं, तो बेहतर ये है कि आप अपने डॉक्टर से मशवरा लें और उससे खांसी का सिरप उसकी डोज़ कैलकुलेट करके उसके उम्र के हिसाब से, वज़न के हिसाब से वो दें। 6 साल से बड़ी उम्र का बच्चा है, तो उसमें आप जो ओवर द काउंटर यानी स्टोर पे जो सिरप वो आप दे सकते हैं। लेकिन अगर छोटा बच्चा है तो उसमें आपको एहतियात करनी चाहिए। बिल्कुल खुद अपने तौर पे खांसी का सिरप इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। उम्मीद है आपको ये जो मैंने एजुकेशनल वीडियो बनाई है पसंद आपको आई होगी। ये खांसी के हमने अमूमी जो वजूहात है सबको डिस्कस करने की कोशिश की है, लेकिन इंडिविजुअल जैसे मैंने पहले नज़र ज़ुकाम का डिस्कस किया है, आने वाली वीडियो में हम उसमें कोशिश करेंगे कि जो सांस की एलर्जी है या दमे की खांसी है उसको हम डिस्कस करें।